हेलो गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स। तो आज ये मेरे गेस्ट यहाँ पर ट्रैक पे आए हुए हैं। आप इन्हीं से एक्सपीरियंस पूछ सकते हो कि किस तरह का एक्सपीरियंस इनका रहा। हेलो सर। यहाँ का ट्रैक बहुत बढ़िया था, बिल्कुल स्टीप भी नहीं था कि चढ़ ही नहीं पा रही, क्योंकि हमारे कुछ दोस्त हैं जो ऐसे चढ़ाई ज़्यादा करते नहीं है। ओके। लेकिन ये ट्रैक हम सब कर पाए, हम सब लोग यहाँ पहुँच पाए, हमारी पूरी टीम यहीं पे ही है। ओके, बहुत बढ़िया वाला ट्रैक था, सबने एंजॉय किया ना। आप थैंक सब यू, लोग यहाँ पे आना, बहुत अच्छा है। थैंक यू सो मच। सो गाइस आप ये देख सकते हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब।